global advertiser for innovative outdoor solutions. That goal. My mom is right now in hospital, and I was just talking to her today about this. She is in ICU, and she's not coming out of it. It's been like 1.5 months she is in ICU. And इसी time पे career भी एकदम से ऊपर जा रहा है. So my mom just suggested me that Piyush. It's fine, people come and go. All you have to do is focus on your work. So ये गाना actually उनकी वजह से है मेरे हिसाब से. उन्होंने hi hi sa come here. Hello. Okay, I have two people who are really really positive in my life. Like I would like to say these two people. I keep on looking at them and I get inspired how to achieve some goals, especially they are always up to date. But see how they prepare themselves, they're like looking stunning always. So please, can we have a great round of applause for Ishan and Kriti here? Okay. Bhai kuch bolna hai? Bole yaar, main bolne se dar raha hu aaj. First of all, happy birthday Piyush. और आई नो बर्थडे वाले दिन हम लोग मिल नहीं पाए, बट इट्स द बेस्ट डे टुडे टू ग्रीट यू हैप्पी बर्थडे टू पीयूष. वो कर दो कांग्रेचुलेशंस फॉर योर सॉन्ग. आई नो यू गाय, यू आर अ सुपरस्टार, रॉक स्टार, क्या कहूं अभी. ही इज वन ऑफ द लाइक, अगर हम लोग सेंसुअस कपल हैं तो इनकी जो वॉइस है, उनकी जो वॉइस है उसमें इतनी सेक्सीनेस और इतनी सेंसुअसनेस है, जो हमारे जो मूव्स है, हमारा जो डांस है, परफेक्ट टिका के लगती है वो वॉइस उनकी. एंड आई रियली वांट यू टू सिंग टुडे फॉर अस एंड वी डांस ऑन योर बीट्स. या आवर सम टाइम, गिव हिम सम टाइम, गिव हिम सम टाइम. ओके, सिंगर्स को माइक कभी नहीं थमाना चाहिए, बहुत बड़ा बोल रहे हैं. मुझे गाने गवा लो, वही अच्छा. And please, can we again have a big round of applause for this guy? This guy who just came in my life. His name is Avinash Gupta. Come on! So, guys, I remember this guy. I met this guy because of one more dear friend. I would like to call him on the stage. Shehzad, could you come here? Shehzad, what shall I say about him? This is an amazing singer. Can we again have a big round of applause for him? One more thing. You have to take, that is Ravi here, Mr. Ravi Tripathi. He's one of the my elder brother. I always respect him, I always love him. Since everyone is here from my team, so I cannot miss him anymore. And I would like to thank each and everybody, especially my exclusive talent Mr. Ishan and gorgeous Preeti. So thank you करना चाहूँगा मैं आप लोगों को. और हमारे बीच रवि भैया हैं, पीयूष है. आज हम पीयूष को थोड़ा सा कुछ सुनेंगे, उसके बाद विल स्टार्ट विद सम सॉर्ट ऑफ मीडिया बाइट्स, जिसके लिए हम लोगों ने पर्पसली रखा है ना. और साथ ही साथ हमारे सजाद भाई, हमारे छोटे भाई जो कुछ
बोल ही नहीं गया पहले पहले मैं इतना कहना चाहता हूँ आई मेट अविनाश बिकॉज ऑफ माय वेरी डियर फ्रेंड शहजाद एंड ट्रस्ट मी आई डोंट नो सम कनेक्शन हैपेंड बिटवीन हिम एंड मी अविनाश एंड मी दैट दैट ट्रस्ट फर्स्ट डे मैंने बिना सोचे समझे आई जस्ट साइन दैट पेपर When I signed that contract, I was like, why do I trust this guy? This guy always fucking nails it. He always proves it. I'm sorry, being abuser. But he always nails it. And he always proves himself that, yeah, he's an elder brother and he really knows how to take care of his people. So, thank God, Legion Entertainment. Thank God. Always welcome, yeah. Avinash. So we all have to rock and... This time being a team and being an owner of Halcyon Entertainment, my formal company ka naam aisa Sanjay Ji Entertainment Private Limited hai, jisko main bolna kabhi nahi bhulunga, kyunki usi ka ek chhota sa tukla Halcyon Entertainment jisko hum sambhalne ki koshish kar rahe hain aur aane wale time mein isko bahut hi bada karenge, yahi hamari koshish hai aur yahi hum aap logo se best wishes bhi chahte hain aur aaj ka din bahut hi khaas hai kyunki Piyush Ambore ka pehla single release ho raha hai jo Wild Hill Music kar raha hai और मेरी सारी बिजनेस के साथ मैं चाहता हूँ कि इसके सॉन्ग धमाल कर दे मार्केट में और मेरे पास बहुत सारा बिजनेस आया हम साथ में मिलकर बहुत पैसे कमाए थैंक यू वेरी मच से प्यूस प्यूस अपना गिटार प्लीज उठा लो आई वांट यू टू हियर सब लोग क्या बोलते हैं सुनना है सर यस नाउ द टाइम इज ब्रो लेट मी इंट्रोड्यूस माय सॉर्ट ऑफ म्यूजिक व्हाट आई डू आई एम अ टिपिकल इंडियन क्लासिकल एंड वेस्टर्न क्लासिकल फ्यूजन आर्टिस्ट I like to fuse both genres in my comfort zone. So I like to start the song with this song which is very very favorite song. Oh, Sonia, tera mera saathi nahi rehna. Oh, Sonia. हर जिंद मेरी बन रहना तन नदियां बालियां बचता है कभी सोता हूँ मैं तेरे सपने मेरे से मेरे अपने तू कदम हो रास्ता पर मैं सुनिए हर चिंद मेरी
मैं तो एक ही बात बोलना चाहता हूँ कि मैं बहुत प्राउड फील कर रहा हूँ क्योंकि मेरा जो एलिसियन एंटरटेनमेंट्स का एक्सक्लूसिव आर्टिस्ट है पीयूष अंभोरे, ही इज वन ऑफ द रॉक स्टार काइंड ऑफ द पर्सन, और इसके अंदर जो टैलेंट है, जो मैं जो भी इवेंट इनके साथ किया हूँ या जो भी मैं अभी इनको देख रहा हूँ, इनकी जो पर्सनैलिटी को देख रहा हूँ, इनके अंदर जो क्वालिटी और जो सिंगिंग की जो अदा है एज अ रॉक स्टार वाली, वो जो मैं देखता हूँ तो मुझे इतना मज़ा आता है, इसीलिए आज मैंने ये मीडिया अरेंजमेंट किया है। और मुझे लगता है आने वाले टाइम में पीयूष इज़ गोइंग टू रॉक, और जो भी एक बार इनका इवेंट या इनको एक बार सुनेगा वो इनका दीवाना हो जाएगा। और एलिसियन, सबसे बड़ी बात है कि मेरी जो सबसे प्लस पॉइंट है कि एलिसियन एंटरटेनमेंट्स के एक्सक्लूसिव आर्टिस्ट है, इस बात का मुझे बहुत प्राउड है कि हमारे किटी में, मेरी कंपनी की किटी में इस तरह के लोग हैं। तो कैसे मुलाकात हुई, कैसे बॉन्डिंग होना शुरू हुई? अरे, ये मेरे ऑफिस में सहजाद करके मेरा भाई है, जो एक बहुत ही अच्छा रिनॉन्ड सिंगर है, जो आप लोगों के बीच है, जो भी आएंगे इस पार्टी में भी मौजूद हैं। सहजाद ने मुझे इंट्रोड्यूस कराया था, ये लोग मेरे ऑफिस में आए, और पीयूष को जब मैंने गूगल में देखा, जब मैंने उसको यूट्यूब में सुना, तो मुझे लगा कि नहीं, इस बंदे में कुछ बात है, मुझे इसको साइन कर लेना चाहिए। और आज आने वाले दिनों के लिए, आने वाले समय के लिए एकदम एक्सक्लूसिव है मेरे साथ, तो किसी भी तरह के इवेंट हो, प्लेबैक सिंगिंग हो या कुछ भी होता है, लोग मुझे कॉन्टैक्ट करते हैं पीयूष अंभोरे जी को लेकर के, एंड ऑफ कोर्स इज अ वेरी गुड सिंगर। एलिसियन एंटरटेनमेंट्स इनको बहुत आगे तक प्रमोट करना चाहती है, एलिसियन एंटरटेनमेंट्स के साथ बहुत आगे जाना चाहती है। मैं पर्सनली बीइंग अविनाश कुमार गुप्ता, ओनर ऑफ और रदर सीईओ ऑफ एलिसियन एंटरटेनमेंट्स, मैं पीयूष के साथ बहुत आगे जाना चाहूँगा, क्योंकि इस बंदे में कुछ तो बात है, कुछ दम है, ये रॉक स्टार वाली अदाएँ हैं। और मैं इसको बहुत सारी बेस्ट विशेस देना चाहता हूँ इसके फर्स्ट हिंदी सिंगल के लिए, जो इसका लॉन्च हुआ है, और जिसको म्यूजिक जिसकी म्यूजिक लॉन्च की जा रही है वाइट हिल म्यूजिक की तरफ से, जो कि बहुत ही बड़ा, एक अपने आप में बहुत ही बड़ा जगह है और प्लेटफॉर्म है इसको लॉन्च करने के लिए। तो जैसे आपने कहा कि ये एक्सक्लूसिव टैलेंट आपका ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है, तो क्या आप सिर्फ यंगस्टर्स पे फोकस कर रहे हो या फिर और भी? मैं ऑफ कोर्स इट्स नॉट ऐसा कि सिर्फ यंगस्टर्स पे फोकस करता हूं, बट मुझे ऐसा लगता है कि यंगस्टर जो मेरे साथ हैं, जो मेरी बातों को समझ सकते हैं, और हमारी तालमेल इतनी, ट्यूनिंग इतनी अच्छी हो गई है कि हम ऐसा नहीं फील करते, ना वो ऐसा फील करता है कि मैं एलिसियन एंटरटेनमेंट्स का सीईओ हूँ या वो एक सिंगर है, बट हमारी बॉन्डिंग इतनी स्ट्रॉन्ग है। ऑफकोर्स आर्टिस्ट इज एन आर्टिस्ट, एंड मुझे उसको प्रमोट करना है, और पीयूष अंभोरे आने वाले टाइम का बहुत ही बड़ा रॉकस्टार है, एंड आई विश हिम अ वेरी गुड लक, एंड आई फील एंड आई एम प्राउड दैट ही इज गोइंग टू यू नो लॉट ऑफ थिंग्स इन हिज कमिंग लाइफ। अपकमिंग प्रोजेक्ट ऐसा है कि बहुत ही जल्दी, जैसा मैंने एक बार आप लोगों से पहले भी मिला था, मैंने बताया था, इस साल मैं कम से कम बहुत ही बड़े बड़े 4-5 न्यूज़ देने वाला हूँ, जो हमारी एलिसियन एंटरटेनमेंट, जो मेरी फॉर्मर कंपनी है सनरिज एंटरटेनमेंट प्राइवेट लिमिटेड, उसके अंदर बहुत सारी ऐसी नई चीज़ें आएंगी, नई वेंचर्स आएंगी, या कुछ मूवी का भी हो सकता है। सो आई कैन नॉट से यू एनीथिंग, बट आने वाले टाइम में बहुत सारी धमाकेदार न्यूज़ देने वाला हूँ मैं आप लोगों को। थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले हमारी जितनी भी हवा में उनको नमस्कार सलाम। मैं शहजाद अली, मैं गाना गाता हूँ, कोशिश करता हूँ हर वक्त किसी का दिल जीतूँ अपने गाने से, और मीडिया का बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे याद किया और हर वक्त याद करते हैं। भी आप अपना सवाल पूछ, आज डजंट मैटर मेरे से मुलाकात होती, कुछ भी होता, मसला ये है कि पीयूष अंभोरे बहुत टैलेंटेड बंदा है, मेरा बड़ा भाई है और हमारा बहुत अच्छा रिलेशन है, और अविनाश भाई मुझे मिले, और एक ज़रिया होता है सिर्फ इंसान, ज़रिया इंसान ही होता है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन इंसान को करना होता है जो बंदा करता है, करने वाला अल्लाह के जाते, मेहनत खुद को ही करनी होती है, तो वो बात है पीयूष में। और मुझे ऐसा लगता है कि हमेशा की तरह जैसा मैं उसको लाइव देखता हूँ, इंशाल्लाह इस गाने में वो वैसा ही होगा और हार देगा, मुझे पूरा भरोसा है। कैसी बॉन्डिंग रही है उनके साथ? मेरी बॉन्डिंग बहुत अच्छी रही है यार, हमेशा रहेगी, ऐसा है हमारा कुछ जो बात करने का तरीका है, रहने का तरीका है, हम अक्सर साथ में टाइम स्पेंड करते हैं, ऐसा नहीं है, तो उससे पता रहता है, एक वो कहते हैं ना खाना बनता है खुशबू आ जाती है, तो वैसी वाली बात है, तो हम बहुत अंडरस्टैंड है दोनों, अगर वो बड़े भाई हैं तो ऑब्वियसली जाहिर सी बात उनकी हर बात हक है, सुननी है। जी आ तो रहे हैं इंशाल्लाह, मेरी एक मूवी आ रही है उसमें मेरा गाना आने वाला है मोहित चौहान जी के साथ, हो जा ज़रा मतलब मूवी का नाम है, टी सीरीज से इंशाल्लाह आने को है, और सिंगल्स भी आ रहे हैं एक दो, और आएंगे तो आपको ज़रूर मुखातिब कराएंगे, उस वक्त हमसे आपको ज़रूर बुलाएंगे, इनविटेशन देंगे खाने पे, और आप
हमारा भी गाना प्रमोट करेंगे, ये उम्मीद करते हैं हिंदुस्तान की आवाम को दिखाएंगे आप। थैंक यू सो मच। बहुत लंबा डिस्कशन है वैसे तो, लेट्स नॉट गो इन दैट डिस्कशन, बट हाय, आई एम पीयूष शंभोरे, आई एम फ्रॉम दिल्ली, आई एम बॉर्न इन महाराष्ट्र। आई हैव बीन सिंगिंग सिंस द एज ऑफ 3 एंड आई हैव बीन इनटू दिस रियलिटी शो कॉल्ड द वॉइस इंडिया, इट्स इन टॉप 3 ऑफ इट। सिंस देन आई स्टार्टेड डूइंग प्लेबैक एंड एवरीथिंग हियर एंड माई लाइफ हैज प्रीटी मच चेंज्ड। आई वुड से आई हैव संग लॉट ऑफ सॉन्ग्स इन बॉलीवुड अभी तक मूवीज़ के लिए जो कि आ रहे हैं इस साल। दिस इज़ माई फर्स्ट सिंगल, ये मेरा पहला सिंगल है, देख लो, देख लो, ध्यान से देख लो। मेरा पहला सिंगल है, इसका नाम है तेरे बिना। सो दिस प्रोजेक्ट इज़ वन ऑफ द मोस्ट इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट हैपन टू मी। आई गेस इट स्टार्टेड लाइक, सो इससे पहले मैंने एक कवर किया था बहुत पहले, मैं बहुत कम इंटरनेट पे चीज़ें डालता हूँ अपनी ताकि मैं अपनी एक्सक्लूसिविटी बना के रखूँ, वरना सब कवर डाल डाल के फिर कवर सिंगर्स बन जाते हैं। तो व्हाट आई डिड वाज मैंने हैरी सर, हैरी आनंद, उनके लिए कवर किया था, उस गाने का नाम था ओ सोनिए। वो कवर मैंने अपने तरीके से किया, काफ़ी अच्छा रहा वो, यूट्यूब पे काफ़ी लोग सुनते हैं प्लेलिस्ट में अपने। तो वो सुन के, एक बहुत अच्छे शायर हैं, शायर राइटर हैं, इनका नाम है कुमार निशांत, अमेजिंग गाया, इंटरेस्टिंग गाया, वेरी इंटरेस्टिंग गाया। दिस गाय कॉन्टैक्टेड मी डिजिटली टू कोलैबोरेट। एट द स्टार्ट आई वॉज लाइक ओके, आई रियली डोंट नो इंटरनेट पे कैसे कोलैब होता है, तो इट वॉज न्यू फॉर मी। बट व्हेन ही सेंट हिज लिंक्स एंड व्हेन ही सेंट हिज वेबसाइट एंड एवरीथिंग, आई गॉट टू अंडरस्टैंड दैट दिस पर्सन इज जेन्युइन, ही इज नॉट सम, ही वॉज अ जेन्युइन पर्सन। सो वी गॉट इन टच। अर्लियर आई वॉजंट इवन इमोशनली इन टू एवरीथिंग लाइक दिस प्रोजेक्ट, बट आई गॉट टू नो हिज हार्ड वर्क, हाउ ही डिड दिस प्रोजेक्ट एंड एवरीथिंग। ही राइट्स ब्यूटिफुल, ही हैज़ बीन राइटिंग इन द बॉलीवुड फॉर लॉन्ग, ऑल्दो ही नेवर गॉट दैट सॉर्ट ऑफ क्रेडिट बट वट ही एक्चुअली डिजर्व। बट देन ही जस्ट स्टार्टेड दिस थिंग एंड ही जस्ट कॉल्ड मी अप एंड आई जॉइंड ओवर दिस प्रोजेक्ट। वी डब्ड हियर इन मुंबई एंड वंस वी वर डन, he took that song. Hey, there is one more very interesting guy part of this project called Bijoy Shankar Das. So this guy very very crazy, he never comes in limelight but is an amazing arranger, programmer and musician. I would say this guy has nailed this song at such a beauty. He stays in Bengal and he's been working from there. I have been working from here in Mumbai and Kumar Nishant has been working from Ranchi. And this weird collaboration came out with this song, which has been released by Vital. It was our positivity, I would say, and hard work, which just came out like this. That इतने जल्दी, वरना इतने जल्दी कोई गाने release नहीं होते यार, देखा होगा, सालों से project पड़े रहते, release नहीं होते। अच्छा गाया, अच्छा लिखा, अच्छा arrange किया, काफी मेहनत करी। अविनाश जी के बारे में क्या कहना चाहेंगे? Okay. This guy is ब्लेस, ब्यूटिफुल ब्लेस, आई वुड से। उन्होंने ऑलरेडी कुछ ना कुछ बताया भी होगा, शहजाद की वजह से मैं उनसे मिला, कट शॉर्ट करते हैं इस बात के बारे में। हम मिलने के बाद, एक अच्छा इंसिडेंट ये है कि मिलने के बाद हम दोनों ने एक दूसरे के ऊपर काफ़ी टाइम इन्वेस्ट किया, और अविनाश इज एन ऑनेस्ट गाय, आई वुड से ही वर्क्स हार्ड ऑन हिज टैलेंट्स, ही चेरिशेज देम, ही ट्रस्ट देम एंड ही डज लॉट ऑफ हार्ड वर्क ऑन द टैलेंट। ये कहने के लिए ऑफकोर्स, सो इफ यू से दैट ऑफकोर्स ड्रीम इज रहमान जी, कोई दुराय नहीं होता इसमें, बट मैं सबके साथ काम करना चाहता हूँ यार। द थिंग इज़ लाइक, मैं नहीं मानता कि पुराने लोग या नए लोग अलग होते हैं। मेरे हिसाब से नए लोग बहुत अच्छे आइडियाज़ लेके आते हैं। हम नए आर्टिस्ट, नए म्यूजिशियंस जो आ रहे हैं, उनके आइडियाज़ बहुत अमेजिंग होते हैं यार। मतलब कुछ नए गाने मैं सुनता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है जैसे क्या बात है यार, ये तो टक्कर दे देगा। वो अलग बात है कि आगे जाके बहुत लंबी चौड़ी सीन हो जाती है, करप्ट हो जाता है म्यूज़िक बिकॉज ऑफ दैट सिचुएशन डिमांड नहीं कर रही, या फिर नहीं ये सिंगर नहीं चाहिए। बट एक म्यूज़िक कंपोजर जब एक गाना बनाता है और अरेंज करता है मूवी के लिए, तो एट द बेस्ट ही अरेंज कर रहा होता है। तो मैं ऑलमोस्ट ऑल म्यूज़िक डायरेक्टर्स के बारे में ये फील करता हूँ, सबके साथ करना चाहिए काम, स्पेशली न्यू जेन के साथ, तो बिकॉज न्यू जेन इज़
सम अदर नेक्स्ट लेवल. ये इंडिया में नहीं रहेगी, ग्लोबलाइजेशन आ गया, बाहर निकलेंगे सब, विदेश में बजाएंगे. ओके हाँ, तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये गाना रिलीज़ हो गया है यूट्यूब पे, इट्स अ लिरिकल वीडियो राइट नाउ, एंड सेकंड सॉन्ग इज ऑल्सो गोना गेट रिलीज्ड ऑन 19th of January. इट्स कॉल्ड इज तू ही सच, एंड वाइट हिल म्यूज़िक ये रिकॉर्ड लेबल है जो रिलीज़ कर रहा है ये गाना. दोनों गाने बहुत अमेजिंग है, दोनों गाने आगे जाके मूवी में आने वाले हैं, अच्छे अच्छी मूवी है के अंदर. एंड मैं गा के सुनाता हूँ आपको दो लाइनें. तेरे बिना कहीं चैन ना लगे मन साजना, हाँ ना मेरी खता ना तू बेवफा, रूह में मेरे बस तू ही बसा, सारा जहां लगे अब जैसे बेवजह, टूटे सपने हुआ दिल बेजुबान, क्यों हुआ मुझसे खफा, दे बता मेरे खुदा, ओ, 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 ए, ओ, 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 ए. That's it. कितने अच्छे दोस्त हैं आपके? बहुत अच्छे. That's why it's a prestige to be here right now. We are here to congratulate Piyush for his upcoming track Tere Bin, and he's a rock star. और हम लोग काफ़ी शोज कर चुके हैं एक साथ और बहुत मज़ा आता है एक्चुअली, बिकॉज हम लगभग उनकी जो वॉइस है, वो बहुत सेंशुअस है, एंड वी बोथ आर नोन एज अ सेंशुअस कपल. तो दोनों की जो केमिस्ट्री है बहुत अच्छी है, हम दोनों की और पीयूष की, सो इसलिए हम लोग उसके बहुत अच्छे दोस्त हैं, साथ में रहते हैं. एडिशन एंटरटेनमेंट के बारे में क्या कहना चाहेंगे, कौन से प्रोजेक्ट लेकर आने वाले हैं आप दोनों, अगर लॉट्स ऑफ एलिशन एंटरटेनमेंट्स. एक्चुअली जब से हम उनके साथ जुड़े हैं तो हम पहले थे, अभी ऐसे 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 वो सीढ़ी दर सीढ़ी ऊपर जाते जा रहे हैं, बिकॉज ही इज़ वेरी हार्ड वर्किंग. अविनाश जी इज़ वेरी हार्ड वर्किंग, ही वर्क्स अ लॉट फॉर अस, ही वर्क्स अ लॉट ऑन आर लाइक हाउ टू ऑन स्ट्रेटजीज एंड ऑल. अपने सभी सभी आर्टिस्ट जो भी डिजाइनर के आर्टिस्ट हैं, हाउ टू प्रमोट आवर आर्टिस्ट, या मतलब उनको बहुत है कि सब आर्टिस्ट के लिए वर्क लाएँ और अच्छा वर्क लाएँ, और उस चीज़ के लिए बहुत हार्ड वर्क करते हैं, इज़ वेरी हार्ड वर्कर. आज हमारा ब्लैक गॉथिक लुक है, आप जैसे कि देख सकते हैं मेरी डार्क डार्क आईज हैं, आज ये मेरा नेल पेंट भी आज डार्क है, और होल ब्लैक वी आर टुगेदर. आज कह सकते हैं प्रीति थोड़ा ब्लैक मर्मेड जैसी लग रही है, तो she's such a gorgeous girl. I don't know main kya bani hu, but I know main achhi lag rahi hu, bas that's important. acha iske alawa big boss jo hai kafi charche mein hai aajkal, kya kehna chahenge, kaun jeetega, kaun top 3 hone wala hai according to you? Oh my god, jaise ki abhi bahut predicted aur bahut zyada simple ho chuka hai ki Shilpa Shinde ji jeetne wali hai, but I feel in my point of view ki meri nazaron mein tino winner hain, Vikas ji, Shilpa aur Hina, because both tino mere bahut se friends bhi hain aur top contestants hain India big boss ke, aur I think they are very deserving to be the winner. Ke liye agar tino mein se koi bhi winner ho jaye to hame khushi hogi, tino exactly. Agar Hina ki baat kare to Hina टास्क में बहुत अच्छी है, बिकॉज बट द थिंग इज दिस कि रोड बिग बॉस इज नॉट द प्लेस ऑफ लाइक रोडीज एंड प्लिजविला टू जस्ट डू ओनली टास्क. बिग बॉस एक घर जैसा है, और घर को कैसे जोड़ के रखते हैं वो शायद शिल्पा जी को पता है कि घर को कैसे जोड़ा जाता है, किस तरह संजोया जाता है, कि सिर्फ आपको टास्क में ही खेलना नहीं है, आपको घर के लोगों को कैसे समेटना है. जैसे अभी शिल्पा जी ने लव को बोला था कि लव तूने बहुत बुरा किया है, कि हिना को तूने मुंह तोड़ जवाब दिए हैं, बिकॉज
हिना ने बहुत कुछ किया है लव के लिए. सो इट्स वेरी बैड बिकॉज एज अ ऑडियंस हमें भी बहुत बुरा लगा था कि इतना कुछ हिना ने पूरे सीजन में अभी लव के लिए किया और एट द लास्ट मोमेंट जब जहाँ साथ देने की बात आई तो लव ने अपना मुंह मोड़ लिया. सो शिल्पा जी उसे बहुत समझा रही थी कि चाहे हिना मेरी कॉम्पिटिटर है इन द शो बट यू हैव टू बी विद हर. जरूरी है वो उनको वही समझा रही थी. सो ये कुछ चीजें हैं आई थिंक शिल्पा जी की जो पिंच कर जाती हैं लोगों को अच्छी लग जाती हैं. सो दैट्स व्हाई आई थिंक शी इज द मोस्ट डिजर्विंग कंटेस्टेंट ऑफ बिग बॉस. आपको लगता है कि विकास भी कहीं ना कहीं बहुत अच्छा कर रहा है एज अ मास्टरमाइंड जैसे पहले कहा? हम शिल्पा जी के लिए इतना बोल रहे हैं बिकॉज वो गेम भी और घर भी दोनों चीजें साथ में संभाल रही हैं तो वो बहुत इम्पोर्टेंट है क्योंकि एक जगह पे रिलेशन भी है. मास्टर माइंड की बात करो तो ऑफ कोर्स या विकास ऑब्वियसली फुल ऑन मास्टर माइंड और वो गेम को कैसे से कैसे पलट देते हैं वो उन्हें अच्छी तरीके से पता है. सो आई थिंक ही इज द बेस्ट गेम प्लेयर एज अ गेम प्लेयर ही इज द बेस्ट. सो एनी ऑफ योर अपकमिंग प्रोजेक्ट और आपका कोई प्लान है बिग बॉस में जाने का? सी बिग बॉस जी अगर हमें बुलाएंगे कृपया हमें बुलाया जाए तो हम जरूर जाएंगे बिग बॉस 12 में. सो बट हम वहाँ भी हम चाहते हैं कि हमें एज अ जोड़ी ही बुलाया जाए बिकॉज अभी तक जो भी वर्क किया हम लोगों ने एज अ जोड़ी में किया तो हम लोग वहाँ भी जाएंगे. अगर एज अ जोड़ी बुलाएं तो शायद उनको बहुत मसाला मिलेगा और अच्छा बहुत बहुत कुछ हमारे बारे में जानने को मिलेगा. हाँ ये मुझे लगता है. थैंक यू. Global advertiser for innovative outdoor solution. Global as a company, it has never compromised on its service quality and commitment, and that is the reason our clients do keep on coming again and again to us for our service. The mission of the company is to rise on the graph of betterment for every campaign handled by us.